बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। Welcome to online classes of Iqra Huffaz Boys Secondary School, a project of Iqra Education System. This is the video session of Iqra Joint Handwriting Series Book 1. In last video, we learned to write R, S, T and their sounds. In today's video, we will learn U, V, W and their sounds. Dear students, इक़रा जो हैंड राइटिंग सीरीज़ 1 की एक और वीडियो में हम मिल रहे हैं और इस पिछली वीडियो में हमने आर एस टी के साउंड्स और उसकी राइटिंग प्रैक्टिस करी थी। आज की वीडियो में हम यू, वी एंड डब्ल्यू की राइटिंग प्रैक्टिस भी करेंगे और उनके साउंड्स को भी सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम यू, वी एंड डब्ल्यू की राइटिंग प्रैक्टिस करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यू की प्रैक्टिस क्लॉक फेस के अंदर, और मैं साथ साथ इसके राइटिंग राइम्स भी बोलते जाऊंगा जो पेज नंबर 6 और 7 पर हमारी इक़रा जॉइंट हैंड राइटिंग बुक 1 के अंदर मौजूद हैं। तो सबसे पहले मैं यू स्टार्ट कर रहा हूँ। हम यहाँ से 10 से स्टार्ट करेंगे। इनिशियल अपस्विंग, पुल डाउन, अराउंड, अप। अब जब बोलेंगे तो मिड लाइन तक लेके जाएंगे, ठीक है। इसके बाद डाउन एंड टाइनी डिप, ठीक है। तो इस तरह हमारा यू बन जाएगा। रिपीट करता हूं मैं। इनिशियल अपस्विंग, पुल डाउन, अराउंड, अप, डाउन एंड टाइनी डिप, ठीक है। लास्ट टाइम रिपीट करता हूं। इनिशियल अपस्विंग, पुल डाउन, अराउंड, अप, डाउन एंड टाइनी डिप, ठीक है स्टूडेंट्स। ये हमारा यू बन गया। इसके बाद हम प्रैक्टिस करते हैं इसी क्लॉक फेस में वी की, और ये भी हमारा इसी तरह, हमने जिस तरह यू को स्टार्ट किया था 10 से, इसी तरह हम वी को भी स्टार्ट करेंगे। थोड़ी सी इसकी राइटिंग टाइप्स चेंज होंगी। इनिशियल अपस्विंग, इसके बाद स्लैंट डाउन। स्लैंट डाउन जब बोलेंगे तो हम कहाँ तक जाएंगे? बेस लाइन तक। इसके बाद स्लैंट अप। स्लैंट अप जब बोलेंगे तो मिड लाइन तक जाएंगे। और इसके बाद टाइनी डिप एट टॉप। रिपीट करता हूं। इनिशियल अपस्विंग, स्लैंट डाउन, स्लैंट अप, टाइनी डिप एट टॉप। लास्ट टाइम रिपीट करता हूं। इनिशियल अपस्विंग, स्लैंट डाउन, स्लैंट अप, टाइनी डिप एट टॉप। इसके बाद हमारी आज की वीडियो का लास्ट लेटर है डब्ल्यू। इसकी राइटिंग करते हैं। ये भी बहुत इजी है। स्टार्ट वैसे ही होगा जैसे यू और वी स्टार्ट करते आ रहे हैं हम, इसी तरह ये भी स्टार्ट होगा। इनिशियल अपस्विंग, स्लैंट डाउन। स्लैंट डाउन बेस लाइन तक जाएगा। उसके बाद राउंड अप, थोड़ा सा गोल घुमा के अप मिड लाइन तक। इसके बाद पुल बैक। पुल बैक जब बोलेंगे तो दोबारा नीचे। फिर उसके बाद राउंड, और राउंड के साथ साथ राउंड अप, ठीक है। पुल बैक, राउंड अप, और राउंड अप के बाद राउंड अप लेके जाएंगे ऊपर तक मिड लाइन तक, और उसके बाद टाइनी डिप, ठीक है। रिपीट करता हूं। इनिशियल अपस्विंग, स्लैंट डाउन, राउंड अप, इसके बाद पुल बैक, फिर राउंड अप, और उसके बाद एंड टाइनी डिप। लास्ट टाइम रिपीट कर रहा हूं। इनिशियल अपस्विंग, स्लैंट डाउन, राउंड अप, पुल बैक, राउंड अप,
और उसके बाद एंड टाइनी टिप। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम इनकी प्रैक्टिस करते हैं हैंड राइटिंग बुक में। जी स्टूडेंट्स, हमारे सामने बुक है, बुक में पेज 21 हमारे सामने है और हम यू, वी और डब्ल्यू की राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहले यू की हम बुक में प्रैक्टिस करते हैं। इनिशियल अपस्विंग, पुल डाउन, अराउंड, अप, डाउन एंड टाइनी डिप। ठीक है, रिपीट करता हूँ। इनिशियल अपस्विंग, पुल डाउन, अराउंड, अप, डाउन एंड टाइनी डिप। लास्ट टाइम रिपीट कर रहा हूँ। इनिशियल अपस्विंग, पुल डाउन, अराउंड, अप, डाउन एंड टाइनी डिप। इसके बाद हमारा वी है, वी को हमने इसकी प्रैक्टिस करनी है। इनिशियल अपस्विंग, स्लैंट डाउन, स्लैंट अप, टाइनी डिप एट टॉप। रिपीट करता हूं। इनिशियल अपस्विंग, स्लैंट डाउन, स्लैंट अप, टाइनी डिप एट टॉप। लास्ट टाइम रिपीट करता हूं। इनिशियल अपस्विंग, slant down, slant up, tiny dip at top। ठीक है जी स्टूडेंट्स, अब हमारे सामने W है, W की प्रैक्टिस कर रहे हैं। ये भी बहुत इजी है। इनिशियल अपस्विंग, slant down, round up, pull back, round up, tiny dip। ठीक है, रिपीट करता हूं। इनिशियल अपस्विंग, स्लैंट डाउन, राउंड अप, पुल बैक, राउंड अप, टाइनी डिप। लास्ट टाइम रिपीट कर रहा हूं। इनिशियल अपस्विंग, स्लैंट डाउन, राउंड अप, पुल बैक, राउंड अप, टाइनी डिप। Now students, let's start sounds of 3 new single letter phonograms। चलिए स्टूडेंट्स, अब हम 3 न्यू सिंगल लेटर फोनोग्राम्स के साउंड्स को पढ़ते हैं। और आप जानते हैं अभी हम प्रैक्टिस कर चुके हैं 3 न्यू सिंगल लेटर फोनोग्राम्स की, और वो कौन कौन से हैं? U, V, W। तो चलिए सबसे पहले U के साउंड्स पढ़ते हैं, फिर V और फिर W। डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम U के साउंड्स पढ़ते हैं और आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है कि U के 3 साउंड्स हैं। U का साउंड नंबर 1 है A। एन एग्जाम्पल इज A एज इन अम्ब्रेला। सेकेंड साउंड U का है U, and example is U as in cube। and third sound is O, and example is O as in bull। students, now we have second phonogram of today, and that is V। और V का एक ही साउंड है, and the sound is हमने अपने अपर टीथ को लोअर लिप पर लगाना है, ऊपर के दांतों को नीचे के होंठ पर लगा के, और सांस बाहर फेंकनी है, लेकिन उसको रोकने की कोशिश करनी है। जब हम V का साउंड प्रोड्यूस करेंगे तो हमारे होंठ में, हमारे मुंह में हमें वाइब्रेशन फील होगी। एंड एग्जाम्पल इज एज इन वैन। सेकेंड साउंड इज W, एंड W का एक ही साउंड है। द साउंड इज W, एंड एग्जाम्पल इज W as in water। Dear students, this is the end of today's video session, and I hope you have clearly understood about writing of U, V and W and their sounds। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो अपने अख्ताम को पहुंचती है और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला आपको
यू वी एंड डब्ल्यू की राइटिंग प्रैक्टिस भी अच्छी तरह हो गई होगी और आपको इन तीनों लेटर्स के, इन तीनों फोनोग्राम्स के साउंड्स भी अच्छी तरह याद हो गए होंगे. I strongly advise you to do a lot of practice. In case of any problem, you may leave us a message. Inshallah, we will give you immediate feedback. Students, आपके लिए होमवर्क भी यही है कि आपको UVW की राइटिंग कंप्लीट करनी है. अपनी हैंड राइटिंग बुक में जिस पेज पर ये काम है वो पेज आपने कंप्लीट करना है. साउंड्स की प्रैक्टिस करनी है, उसको अगेन एंड अगेन रिवाइज करना है. और अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो साउंड्स में या राइटिंग में तो आप हमें मैसेज करके पूछ सकते हैं. इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत जल्द उसका बेहतरीन हल बता दिया जाएगा. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.